हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, टुडे आई एम हियर विद अ न्यू चैप्टर दैट इज फ्रैक्शंस ऑफ क्लास 6 इन फ्रंट ऑफ यू ऑल. इट इज अ इंट्रोडक्शन वीडियो. इन दिस वीडियो आई विल टेल यू व्हाट आर फ्रैक्शंस, व्हाट आर प्रॉपर, व्हाट आर इम्प्रॉपर एंड व्हाट आर मिक्स फ्रैक्शन एंड प्लॉटिंग द फ्रैक्शंस ऑन नंबर लाइन एंड दीज मेनी थिंग्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रैक्शन, व्हाट इज अ फ्रैक्शन? फ्रैक्शन एज द नेम सजेस्ट, फ्रैक्शन मीन्स इट इज अ पार्ट ऑफ समथिंग, means it is a part of a whole. किसी भी whole का part जो होता है that is called a fraction. So we can write simply as it is a part. It is a part of a whole. And whole can be object, number, anything you can take. I am taking example like 1/2, 1/2, 3/4. These are the fractions. Now I will take a figure and by figure method I will tell you what is a fraction. So I am taking a circle. This is a circle and I will divide the circle into two parts. I will draw a line like this and the circle, you can see it is divided into two equal parts. So this circle was a whole. This circle was a whole. And now ye jo do alag alag parts hai, means it is divided into two regions, that is called a part. This is a part. And when I will shade a region, I will shade a region like this. So you can see this is a region. So what fraction is the shaded region? What fraction is the shaded region? So I can write here as 1/2 is the fraction of the shaded region. So कैसे आया हम आपको बताते हैं. Total number of parts are 2. So one part is shaded. So I have written 1 above and total parts are 2 that I have written below. Now there are two components, means there are two components of a fraction, that is called a numerator and denominator. The number which is written upward, that is called a numerator, and the number which is written downward, that is called a denominator. Denominator and upward number is called a numerator. Clear ho gaya aap tak sabko? Now one more example I will take. So see very carefully. And fraction is always, the figure should always be divided into equal parts. Equal parts होंगे तभी हम लोग fractions calculate कर सकते हैं. So I am taking a rectangular region. So this is the rectangular region and I will shade the parts. So it is a whole and now I will divide it into four equal parts. So these are the four equal parts. Now I will, if I shade this one region. So can you tell me what is the fraction? What is the fraction of the shaded region? And you, if you know the answer, you can comment in comment box also. So what is the fraction of the shaded region? So total parts are 4. So we can write 4 in the denominator and the shaded portion is 1 part is shaded. So fraction of shaded portion is 1/4. So clear ho gaya yahan tak. Next, agar hum aur ek example le le, maan lijiye isi mein humne 3 parts shade ki hote. Kitne parts? If I have shaded 3 parts in this, so what is the fraction of the shaded part? And 1, 2 and 3. So you can see that 3 parts are shaded. So what is the fraction of shaded part? Total parts are 4 and 3 parts are shaded. So fraction is 3/4. This is the fraction of shaded part. And if I take a figure like this, this is the figure. If I take a figure like this and shade one part, this is the shaded part. So if I ask you a question, what fraction of this figure is a shaded part? So you can see that these two parts are not equal. So we cannot find the fraction. Fraction is always found out in two equal parts. Yeah, two or more equal parts. So aapko dhyan rakhna hai ki fraction mein hamesha kya hote hain, equal parts. Figure equal parts mein agar divide hoga tabhi aap fraction nikal payenge. Next, I will tell you about how to represent fraction on a number line. Bahut easy concept hai. You have seen in previous classes, I have taught you about how to represent integers on number line. Now, I will tell you how to represent fractions on number line. So, see, fractions on number line. Fractions on number line. So, this is the number line. Ye ek number line hai. You know that यहाँ पर 0 होता है, 1, 2, 3, minus 1, minus 2 and minus 3. The right hand side, there are the positive integers and left hand side, there are the
negative integers. Now if we have to plot a fraction on number line, so I will take an example. Plot 3/8 on number line. So how will plot 3/8 on number line? सबसे पहले तो हमको ये ध्यान देना है कि 3/8 किन दो numbers के बीच में lie कर रहा है. So you can see that 3/8 जो है वो हमारा क्या है, वो जीरो से बड़ा है पर वन से छोटा है. सो इट लाइज बिटवीन जीरो एंड वन. जीरो से बड़ा है पर वन से छोटा है. सो हम लोग क्या करेंगे, एक नंबर लाइन बनाएंगे. दिस इज जीरो एंड दिस इज वन. एंड वी डिवाइड द जीरो से वन का जो रीजन है उसको हम लोग डिवाइड करते हैं कितने इक्वल पार्ट्स में, एट इक्वल पार्ट्स में. बिकॉज डिनोमिनेटर इज एट, यू हैव टू सी द डिनोमिनेटर्स एंड डिवाइड द रीजन इनटू एट इक्वल पार्ट्स. सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड हेयर आई कैन राइट एज 1 मिनट. हाँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड दिस इज 8. सो आई हैव डिवाइडेड दिस रीजन इनटू 8 इक्वल पार्ट्स एंड आई हैव टू मार्क 3/8. सो दिस इज 1/8, दिस इज 2/8, दिस विल बी 3/8 एंड आई विल मार्क एज अ पॉइंट पी. सो पॉइंट पी रिप्रेजेंट्स 3/8 ऑन नंबर लाइन. उसके बाद नेक्स्ट हमारा 4/8, 5/8, 6/8, 7/8 एंड 8/8 इज इक्वल टू 1, यू नो. नेक्स्ट अगर हमारे पास एक और क्वेश्चन आ जाए 2/5, सो यू हैव टू मार्क 2/5 ऑन नंबर लाइन. सो सिंपली फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू ड्रॉ नंबर लाइन लाइक दिस. ये हमने नंबर लाइन ड्रॉ कर ली. नाउ 2/5 लाइज बिटवीन 0 एंड 1. So, 0 and 1. And how many, we have to divide the region into how many parts? We have to see the denominator. हम लोग denominator देखेंगे, फिर part को divide कर देंगे. So, first is 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 parts are there. 1, 2, 3, 4. This will be 1, 2, 3, 4 and 5. 5 parts are there. And this is 1/5. This is 2/5. 3/5, 4/5 and 5/5 is equal to 1. So point P represents 2/5 on number line. Now I will tell you about proper, improper and mixed fraction. And I will also tell you how to convert improper fraction into mixed fraction and some more concept. So see very carefully. First of all, types of classification of fraction, or types of fraction we can see. Types of fraction. There are three types of fractions: proper fraction, proper, improper, improper, and last one is mixed, mixed fraction. What is a proper fraction? It is a fraction in which numerator is less than the denominator. So here numerator is less than the denominator, that is called a proper fraction. An example I can take as 1/2, 2/3, 3/4 and so on. These are the proper fraction. Now, what is improper fraction? Improper fraction is a fraction in which numerator is greater than the denominator. Numerator bada hota hai, denominator chota hota hai. So, we can write as 4/3, 7/5 and 8/5 and so on. These are the improper fraction. Now, what is a mixed fraction? Mixed fraction में दो पार्ट होते हैं, होल पार्ट एज वेल एज प्रॉपर फ्रैक्शन. सो होल प्लस प्रॉपर फ्रैक्शन. सो यहां पर कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं, होल पार्ट होता है और प्रॉपर फ्रैक्शन भी होता है. एग्जांपल 1 whole 2/3, 2 whole 5/7. दिस इज अ मिक्स्ड फ्रैक्शन एंड वी कैन कन्वर्ट इन प्रॉपर फ्रैक्शन इनटू मिक्स्ड फ्रैक्शन बाय डिवाइडिंग दिस. सो नाउ दो और टाइप्स के फ्रैक्शन आते हैं जिसको बोलते हैं लाइक एंड अनलाइक फ्रैक्शन. तो उसको भी आप देख लीजिए, व्हाट आर लाइक एंड व्हाट आर अनलाइक. सो लाइक फ्रैक्शन मींस हैविंग सेम डिनोमिनेटर, हैविंग सेम डिनोमिनेटर दैट आर कॉल्ड लाइक फ्रैक्शन. एंड व्हाट आर अनलाइक फ्रैक्शन? हैविंग डिफरेंट डिनोमिनेटर्स. अनलाइक फ्रैक्शन मींस हैविंग डिफरेंट डिनोमिनेटर्स, having different denominators. So I will take example of 1/5, 2/5, 3/5. These are the like fraction as they have same denominator. And here if I have taken 1/2,
3/4, 5/7, these are the unlike fraction as they have different denominators. Okay, now I will tell how to convert improper fraction into a mixed fraction. So, देखेंगे कैसे हम लोग improper fraction को mixed fraction में convert करते हैं. ठीक है, यहां तक सबको clear होगा. So, converting improper fraction into a mixed fraction. Improper टू मिक्स्ड. उसके बाद हम आपको बताएंगे मिक्स्ड टू इम्प्रॉपर, दोनों बातें आपको बताएंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल हाउ टू कन्वर्ट एन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन इनटू अ मिक्स्ड फ्रैक्शन. सो कंसीडर एग्जांपल ऑफ 39/8. ठीक है, 39/8, हियर द न्यूमरेटर इज ग्रेटर देन द डिनोमिनेटर, हेंस इट इज अ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन एंड नाउ आई हैव टू कन्वर्ट दिस फ्रैक्शन इनटू अ मिक्स्ड फ्रैक्शन. सो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं 8/39. And you know, this is divisor, this is dividend, and the number which I will write here, that will be the quotient, and the last, the number which will come, that will be the remainder. So, 8, 4 times is 32, minus करेंगे, क्या आ जाएगा, 7 आ जाएगा. So, हम लोग अगर यहाँ पे देखें, तो बेटा यहाँ पे होता क्या है, this is dividend, so this is divisor, this is dividend, this is quotient, and last one is remainder. We know this. Now, mixed fraction को कैसे लिखते हैं? Mixed fraction को हमेशा लिखते हैं Q R upon D के form में. इसको divisor लिख सकते हैं Q R upon D. Q is the quotient, R is the remainder, and DIV that is a divisor. So, quotient क्या है यहाँ पर? Quotient है 4. So 4 हमने लिख दिया. R remainder है हमारा 7. 7 हमने लिख दिया. Divisor is 8. So 4 whole 7 upon 8. किसके इक्वल आ जाएगा 39/8. सो सिंपली यू हैव टू राइट इन द फॉर्म ऑफ क्यू आर अपॉन डी. क्यू इज क्वोशेंट, आर इज रिमाइंडर, एंड डी आई वी इज डिवाइजर. डिवाइजर जो आपका बाहर लिखा रहता है वो डिवाइजर होता है, आखिरी में जो बचता है वो होता है रिमाइंडर, एंड जो यहां पर लिखा रहता है वो होता है क्वोशेंट. सो एक और एग्जाम्पल हम लेंगे आपके लिए. सेकेंड एग्जाम्पल इज 19/7. इट इज अ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन एंड यू हैव टू कन्वर्ट दिस फ्रैक्शन इनटू अ मिक्स्ड फ्रैक्शन. सो देखिए डिवाइड करते हैं 7 टू द 14, बचा कितना आपका 5 बच गया. सो रिमाइंडर इज 5. सो हियर डिवाइजर 7 है, क्वोशेंट 2 है, एंड रिमाइंडर इज 5. सो क्यू आर अपॉन डी के फॉर्म में इसको हम लोग लिख सकते हैं, विल बी इक्वल टू क्वोशेंट क्यू दैट इज 2, रिमाइंडर दैट इज 5, एंड डिवाइजर दैट इज 7. सो 19/7 किसके इक्वल हो गया, 2 होल 5/7. दिस इज द फाइनल आंसर. होप करते हैं सबको क्लियर हो गया होगा हाउ टू कन्वर्ट इन द फॉर्म ऑफ हाउ टू कन्वर्ट इम्प्रॉपर फ्रैक्शन इनटू अ मिक्स्ड फ्रैक्शन. नाउ आई विल टेल यू हाउ टू कन्वर्ट मिक्स्ड फ्रैक्शन इनटू अ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, मींस वाइस वर्सा. सो देखेंगे कैसे हम लोग कन्वर्ट करते हैं, और इसमें इजी है, इससे भी इजी है. ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे एनसीईआरटी में. सो मिक्स्ड टू इम्प्रॉपर, मिक्स्ड टू इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन. सो मिक्स फ्रैक्शन से इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, देखिए एग्जाम्पल. मिक्स फ्रैक्शन मीन्स इट इज अ फ्रैक्शन विच कंटेन्स होल पार्ट एज वेल एज द फ्रैक्शन पार्ट. सो लाइक 3 होल 1/7, 3 इज द होल पार्ट एंड 1/7 इज प्रॉपर फ्रैक्शन. सो हम लोग करते हैं, सबसे पहले आपको बहुत ध्यान से देखना है. हम लोग फर्स्ट मैथड, दो मैथड होते हैं इसके. सबसे पहले तो 3 और 7 इनका करते हैं मल्टीप्लीकेशन. 3 और 7 को क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं. जो आंसर आएगा उसमें हम लोग 1 को क्या करते हैं, ऐड कर देंगे. सो हमारा न्यूमरेटर आ जाएगा. सो 7 को 3 से मल्टीप्लाई करते हैं और इसमें न्यूमरेटर क्या करते हैं, ऐड करते हैं. सो हमारा न्यूमरेटर आ जाएगा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का, और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, जो इम्प्रॉपर जो आपके मिक्स फ्रैक्शन में यहां पर लिखा होगा, जो आपका प्रॉपर फ्रैक्शन का यहाँ पे डिनोमिनेटर होगा वही आपका यहाँ पर आ जाएगा. सो 7 आ जाएगा. सो इट विल बी 21 + 1 = 22/7, ये आंसर आ जाएगा. सो सिंपली आपने कुछ नहीं किया, 7 को 3 से मल्टीप्लाई कर दिया और उसमें 1 को ऐड कर दिया. 7 × 3 + 1, ऐसे आपको मूव करना है. 7 × 3 + 1 = 22/7 आ गया. क्लियर. एक और एग्जाम्पल हम आपके लिए लेंगे यहाँ पे. मान लीजिए आपको दिया है 5 होल 2/3. 5 होल 2/3, इट इज अ मिक्स्ड फ्रैक्शन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल मल्टीप्लाई 3 × 5.
थ्री इंटू फाइव को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे एंड जो आंसर आएगा उसमें हम लोग टू को क्या करेंगे, एड कर देंगे। सो थ्री इंटू फाइव जो आंसर आया उसमें टू को एड कर दिया और डिनोमिनेटर आपका थ्री रहेगा बिकॉज हियर द डिनोमिनेटर इज थ्री। सो आंसर विल बी 15 प्लस 2 17 बाय 3। ऐसे हम लोग इजिली फाइंड कर सकते हैं किसको, मिक्स को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। सेकेंड मेथड क्या होता है, सेकेंड मेथड भी देख लीजिए, 3 होल 1 बाई 7 था, इसका सेकेंड मेथड क्या होगा। सो स्टूडेंट देखेंगे सेकेंड मेथड 3 होल 1 बाई 7, 3 होल 1 बाई 7 इज रिटन एज 3 प्लस 1 बाई 7, 3 प्लस 1 बाई 3 होल 1 बाई 7 को क्या लिख सकते हैं 3 प्लस 1 बाई 7। और अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, इसके नीचे कुछ नहीं तो इसके नीचे 1 है, सो 1 एंड 7 का एलसीएम क्या आएगा, एलसीएम आएगा 7। सो 1 7 टाइम 7, सो 7 इंटू 3 दैट इज 21 और प्लस 7 1 टाइम 7 तो 1 1 का क्या हो गया 1 हो गया। सो आंसर आ गया 22 बाय 7। ऐसे भी आप कर सकते हैं बिकॉज 3 होल 1 बाई 7 का मतलब होता है 3 प्लस 1 बाय 7। सो सिंपली यू कैन टेक द एलसीएम एंड सॉल्व, आंसर विल बी सेम। ओके स्टूडेंट्स, नाउ इन नेक्स्ट सेशन आई विल टेल यू सम मोर थिंग्स। थैंक यू, स्टे कनेक्टेड।